हेलो फ्रेंड्स, अभिन्या क्रिएशंस में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं आयुर्वेदिक काढ़ा, जो बुखार, सर्दी और खांसी में लिया जा सकता है। काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए तुलसी, वच, मुलेठी, अडुलसा का चूरा, अलसी, बालनशेप, हरी इलायची, बेलपत्र और 1 गिलास पानी। काढ़ा बनाने के लिए हमें जो तुलसी चाहिए उसकी डंडी ब्राउन रंग की हो। अगर आपके पास ब्राउन रंग की डंडी वाली तुलसी नहीं हो तो आप हरे रंग की तुलसी भी ले सकते हो। अब हम मुलेठी, वच और हरी इलायची कूट के लेंगे। जिनको शुगर का प्रॉब्लम है वो मुलेठी ना ले या कम ले, और वेखंड का जो मात्रा है वो बच्चों के लिए वीडियो में दिखाया गया है उससे आधे से कम ले। बर्तन में 1 गिलास पानी डालेंगे। पानी को उबाल आने पर अलसी, तुलसी पत्ते, बेल पत्ते, अडुसा चूरा, बालनशेप, और कूट के लिए हुए मुलेठी, वच और हरी इलायची डालेंगे। बुखार, सर्दी, खांसी न हो तो भी आप ये काढ़ा बीच बीच में ले सकते हो। ये काढ़ा लेने से आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है और आप बीमारी से दूर रहते हो। बर्तन में रखा गया पानी 1 गिलास से आधा गिलास होने तक पानी को उबालना है। अब हमारा काढ़ा तैयार है। अब हम काढ़े को छान के लेते हैं। काढ़ा लेने की विधि: 6 महीने के बच्चों तक 1 ml, 6 से 1 साल के बच्चों को 2 ml, 2 से 5 साल के बच्चों को 3 से 4 ml और उससे बड़े बच्चों को आधा कप और बड़े व्यक्तियों को आप 1 कप दे सकते हो। काढ़ा दिन में 3 बार लेना है। बच्चों को गुनगुना करके काढ़ा देना है और बड़े लोगों को काढ़ा गरम गरम पीना है। काढ़ा रोज़ाना आपको नया बनाना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना।